दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ टेक्नो स्पार्क 7 मोबाइल में या फिर किसी भी सीरीज़ में 7 की आप यहाँ पे अपना जो ये देख सकते हैं टच का साउंड और वाइब्रेशन है, कहीं पे भी टच करते हैं तो टक टक की आवाज़ आती है या फिर वाइब्रेशन होती है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स कर सकते हैं चलिए इस वीडियो में हम देख लेते हैं। तो टच का साउंड और वाइब्रेशन की प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आप यहाँ पे चले जाएंगे सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इस पर क्लिक कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको ये जो टच का साउंड है इसे आप यहाँ से बंद कर देंगे और इसके बाद टच वाला जो वाइब्रेशन है आप यहाँ पे बंद कर देंगे। तो ये दो चीज़ें मैंने यहाँ से बंद कर दी है। अब यहाँ पे आपको कोई भी टच का साउंड देखने को नहीं मिलेगा और ना ही वाइब्रेशन देखने को मिलेगा। तो इस टाइप से आप यहाँ पे टच का साउंड और वाइब्रेशन बंद कर सकते हैं। तो आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पे विजिट करते रहिएगा। अगर आपने मेरे चैनल पे पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरे आने वाले अपडेट्स आपको मिलते रहें। चलिए गाइस मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।